अगर आपको अच्छा इरेक्शन नहीं आता है तो ये हर्बल जॉय का ईडी थंडर कैप्सूल आपके इरेक्शन को कई गुना तक बढ़ा देगा, आपके निजी ऑर्गन को हार्ड बनाएगा। और अगर आपके साथ कोई टाइमिंग की प्रॉब्लम है तो फिर हर्बल जॉय के पास स्पेशल कैप्सूल है, टाइम लॉन्ग कैप्सूल। आप इसको ईडी थंडर कैप्सूल के साथ यूज कर सकते हैं। ये कॉम्बो पैक बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, हज़ारों लोग अब तक इसका इस्तेमाल कर चुके हैं और बहुत ज़्यादा उनको फ़ायदा हुआ है। अगर आपके सीमन या स्पर्म में कोई किसी भी तरह का पतलापन है, या आपको लगता है कि सीमन काउंट कम है, स्पर्म काउंट कम है, तो आप ये धातु पुरुष पाउडर भी ट्राई कर सकते हैं।